भाइयों बहनों, कैसी सरकार चाहिए? कावड़ यात्रा प्रारंभ करने वाली सरकार चाहिए या कावड़ यात्रा रोकने वाली? कावड़ यात्रा आपकी हो रही ना, पहली सरकारें रोक लगा देती थी। और इसीलिए भाइयों बहनों, मैं आपके बीच में आया हूं आपसे कहने के लिए, कावड़ यात्रा कोई रोकेगा तो फिर कायदे से उसका इलाज भी करेंगे।